केवल जीनियस लोग बताओ ये किसकी आवाज़ है। बेटा मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जाते जाते कमेंट में जय मां लक्ष्मी। जिसका आंसर बी चील आया है, केवल वो लोग वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करेंगे और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे।